हेलो डियर स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर सेफ एट होम एंड वी कैंट वेट द थिंग्स टू गेट सेटल डाउन। वी हैव टू स्टार्ट अवर क्लासेस ऑलरेडी इन फ्यू प्लेसेस। द क्लासेस हैव ऑलरेडी बीन स्टार्टेड, सो नो नीड टू बी पैनिक। वी विल मेंटेन द सेम स्पीड, कवर अप द सिलेबस इन टाइम एंड वी आर गोइंग टू स्टार्ट योर 11th एंड यू हैव अपडेट फॉर साइंस। सो फ्यू थिंग्स आई वुड लाइक टू से स्टूडेंट्स, now you are at home, try to utilize the time effectively because you are going to get affected because it's 2 year is very important for you students. And you know how the 12th and 11th class science plays a vital role in the career. So before going to start our lesson, I would like to say a few things which will help you to plan in a well strategic manner so that you could achieve your goal 2 years later. The students, just keep in mind what you want to see yourself after the 12th exam. What career you are going to choose? You may be going into the field of engineering or medical or any other courses. So for those, the 2 years plays a very important role. And from the starting, you have to keep in mind how your preparation should be. And in this 2 year of journey, you will be getting so many guides, but you have to utilize your maturity level, how you have to be self-guided and self-motivated, taking the features from all the respective teachers so that your journey will be easier and you will achieve your goal as per your potential. Student, the most important thing is that 2 years later, if you are interested to go for engineering, you have to appear for the JEE Main exam, which is going to be held in the month of January, and then after your board exam in the month of April. And if you are interested for NEET exam, you have to also prepare for that. And apart from that, in your 11th students, you are going to appear one test, that is KVPY, Kishore Vaigyanik Proshchahan Yojana, KVPY exam. Just type it in the internet or mobile, whatever you are having, you could get the details of the exam. But keeping in mind, we have to make preparation in what way we should go. So it is very important to know the pattern of the exam so that your preparation level will be as per that. So you could see on the screen JEE Main exam. Because actually the exam is conducted in two ways. JEE Main, those who will qualify the JEE Main, they will be appearing the JEE Advanced, and only the JEE Advanced qualifying students will be entering into the IIT, top engineering college, reputed institute all over the world for engineering. And student, JEE Main is 3 hours, physics, chemistry, mathematics. Total number of questions is 75, 25 from each. And 20 objective questions having 4 option MCQ type, and 5 questions will be there on numerical basis, numerical value and as answer. Meaning the question will be given, you have to only type the answer. Let the question is having some answer 22.5, like that, you are able to calculate and you have to write the answer in there. And those five question carries no negative mark, and the rest 20 question carries negative mark. So total marks is student 300. And if I'll say you your target, you will be giving few months later when you will be knowing that at what level am I, what time I am able to give, what is my potential, then slowly you have to enhance your target. And with due course of time, we hope that the situation gets normal earlier and we could physically meet and could take the classes so that it will be rather effective than that of the existing classes. So you will be knowing slowly what is the pattern of everything. This is JEE Main exam pattern. And this is the NEET exam pattern. And here physics, chemistry along with biology and botany is 45 questions and zoology will be 45 questions. Same way, +4 for correct answer and -1 is for incorrect answer. Total is 720 marks students. And duration is 3 hours. Physics 45 questions, MCQ type, chemistry 45 questions. And total bio is 90 questions. Each question 4 marks, so 720 marks, 180 questions will be there. And the cutoff, it depends year to year. Keep in mind around 550 minimum cutoff.
And for reserve category, PH category, it varies also. So you'll be knowing with the due course of preparation. And student, this KVPI exam is conducted by ISC Bangalore, you know, Indian Institute of Science Bangalore, one of the most reputed colleges in India, across the world also. And here, this KVPI exam is SA and another SB pattern is also there. If you will be visiting the official website, you could get the details over there. But in the month of November, you are going to appear this exam. And it's also having math, physics, chemistry, biology. This will help you to go into any of the research field, like let you want to do your graduation in physics or any other chapter, any other subject. Then it will give you a platform for that. So the students who are preparing for this will be getting in advance a platform to get into the reputed college. And here the students, you know, total mark is 100 and cutoff 55. Like that, it varies year to year, but most probably 50% minimum. Maths 15 questions, 1 mark, and 5 questions will be for 2 marks. So 5 into 2, 10, 15 plus 10, 25 marks will be there. And physics, same, chemistry, same, biology, same. Total there will be 100 marks and 80 questions, 60 questions from this part and 20 questions from part 2. And for 1 correct answer, 1 mark, and minus 0.25 mark for 1 incorrect answer. And here, minus 2 marks, so this is minus 0.5 mark will be deducted. This exam you are going to appear in the month of November. And these exams are excuses to prepare yourself better for your career. Keeping in mind those exams, you have to again and again revise the subject, you have to go through all the subject. Student, there is a strategically I am coming to, because we are going to learn physics in this lecture. So if I'll say about physics, first you have to go through the NCERT content, purely through the NCERT content, what is there in the NCERT, because every exam follows the NCERT pattern and the NCERT questions. Then as you are preparing for NEET and as you are preparing for JEE Main, whatever competitive exams you are preparing, from the previous year questions, you could know what type of concept used to come. So the teacher will help you to make you acquainted with the existing concept that has already come in the previous year questions or the previous year papers that for the particular which exam you are going to appear. So along with the existing concept, you have to understand the existing concepts and you have to apply the concept and you have to develop the way of thinking so that you could face to the new level of questions. It could be of any type, but content will be same. So the existing question, existing concept will help you in analyzing the new question that you are going to appear for your exam in 2022 that you are going to appear. You are going to get your some different type of question, because most of the questions in JEE Main don't repeat. Okay, the concept repeats, but question will not repeat. So it's only you who could analyze the question properly and take the cream out of the question and to digest it and to keep in mind so that you could apply in the many, many exams that you are going to appear, same type of, similar type of exams of JEE Main or NEET, whatever. So student, you have to be damn serious for this 11th and 12th. Forget everything other than studies, because career plays a vital role in the life and what college you are going to get graduated, it matters a lot in the global market and it gives a brand to your career which will excel you for the next part of your life. So be very serious about this and where we're slowly, slowly we are going to get into the chapter and you take the proper guidance, which book you have to follow, how time you have to manage, everything. You will be getting someone somewhere if you are interested to guide you. Students. In 11th class, you are going to learn this many chapters like unit and dimensions, basics of vectors, everywhere the concept of vector will be applied in most of the questions, errors, basic differentiation and integration, that is a part of mathematics which is very much useful in so many derivations of physics, mechanics, which is a very important chapter. If you are going to be strong at mechanics, then total physics is going to be easier for you. So you have to study very seriously this chapter and you have to go through all the concepts.
motion in one dimension, motion in two dimension, relative motion, Newton's laws of motion, friction, work for energy, circular motion, rotational motion, all those comes under mechanics. And then heat and thermodynamics, in that you are going to learn thermal expansion, calorimetry, kinetic theory of gases, laws of thermodynamics and various modes of heat transfer. Oscillations and waves, simple harmonic motion, wave motion, interference of wave, stationary waves and beats, Doppler's effect, properties of matter, then fluid statics, fluid dynamics, surface tension, viscosity, elasticity, gravitation, gravitational field, satellite motion. Total 11th to cover all the existing concepts through NCERT and few more concepts. It will take around, as per the CBSE norm, 180 hours. Student will try to give maximum time for that, but it's you who is going to work on this. You have to practice a lot, you have to go through all the concepts, you have to prepare the notes. Only we'll be guiding you, and only we'll be helping you to know what is the concept and how you have to understand and in what way you have to progress to achieve your goal. Slowly, slowly, we'll be entering into the chapter. We'll try to give our best, and your cooperation is badly required to learn them. देखो, जब हम साइंस को डिफाइन करना चाहेंगे तो साइंस में साइंस इज डिराइव फ्रॉम अ वर्ड साइंटिया. साइंटिया मीन्स टू नो. फ्रेंड्स, आफ्टर फुलफिलिंग द बेसिक नीड्स, गॉड हैज गिवन अ क्वालिटी टू द ह्यूमन बींग्स टू थिंक. सो आफ्टर फुलफिलिंग द नीड्स, ही कीप ऑन थिंकिंग व्हाई एवरीथिंग इज हैपनिंग अराउंड अस. Why the sun is always particularly coming from that direction to this direction? Why the wind is sometimes flowing in one direction? Why the moon is coming in 15 days? Everything that you are observing from the nature, from your surroundings, has a reason. He tried to give the justification to the reason with a proof. So, apple Newton ke sar pe gira. To har roz fir Newton jaake ped ke niche nahi bedh ke. फिर वो आए अपने लाभ पे. कुछ प्रोसेस है जिसके थ्रू हम जाएंगे तो भी हम जाके कुछ लॉ या कुछ हाइपोथेसिस या फिर कुछ डिस्कवरी कर पाएंगे. तो साइंस की अगर प्रोसेस की बात करेंगे स्टूडेंट्स, तो पहले क्या होता है, हम ऑब्जर्व करते हैं कुछ. तो ऑब्जर्वेशन जो पहला स्टेप होता है, तो दूसरे स्टेप, फिर ऑब्जर्वेशन होने के बाद, आप ऑब्जर्व करने के बाद तो हर टाइम ऑब्जर्व नहीं करोगे ना, फिर आप आके उसको एक लैब पे मॉडल बनाओगे, जिसको हम कह सकते हैं कि एक्सपेरिमेंटेशन आता है नेक्स्ट प्रोसेस. ऑब्जर्वेशन के बाद क्या आता है स्टूडेंट्स, एक्सपेरिमेंटेशन. और जब आप एक्सपेरिमेंट, तो ऐसा नहीं कि आप पूरा जिंदगी भर एक्सपेरिमेंट करते रहोगे, नहीं, एक्सपेरिमेंट से कुछ डाटा आएगा. और डाटा दो तरह की हो सकती है, क्वालिटेटिव डाटा हो सकती है, क्वांटिटेटिव डाटा हो सकती है, थ्योरेटिकल हो सकती है, और हमें कुछ वैल्यू मिल सकता है उस डाटा से. तो उस टाइप का डाटा को हमें एनालाइज करना होगा, और डाटा को एनालाइज करके हमें कंक्लूजन बनाना होगा. और अगर सारे कंक्लूजन को आप दुनिया भर की जो पूरा साइंस के टीम है, ऑल इंडिया लेवल पे, ऑल नेशनल लेवल पे, पूरा ग्लोबली जो है, तो अगर आप वो सारे लोगों को उसको कन्विंस कर पाओगे, तो आपकी डिस्कवरी जो है वो हाइपोथेसिस या लॉ में बन के बुक्स में आ जाएगा. अगर फिर आपने कुछ डिस्कवरी किया और कुछ दिन के बाद कोई और आके उसको गलत प्रूफ कर दिया, तो फिर से सब कुछ चेंज हो जाएगा. तो वही प्रोसेस के थ्रू ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन, फिर डाटा आता है, डाटा का एनालिसिस होता है. अगर डाटा प्रूफ, अगर सही डाटा, अगर सही जानकारी आया, तो वो लॉ पे चला जाता है, तो फिर रिपीट होता है, फिर वो एक्सपेरिमेंटेशन द्वारा किया जाता है, फिर से डाटा निकाला जाता है. इस तरह प्रोसेस पे साइंस पे कुछ लॉ बनता है. ठीक है स्टूडेंट्स, और साइंस का एक ब्रांच है फिजिक्स. देयर आर मेनी ब्रांचेस, एंड फॉर अ पर्टिकुलर ह्यूमन बीइंग इट्स नॉट पॉसिबल टू डू रिसर्च ऑन ऑल. सो वी आर स्पेसिफाइंग बिकॉज़ ही कुड गिव हिज बेस्ट टू दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट. सो साइंस, फिजिक्स इज अ ब्रांच ऑफ साइंस. एक्चुअली फिजिक्स इज डिराइव्ड फ्रॉम अ लैटिन वर्ड फिजिक. फिजिक मीन्स स्टडी ऑफ नेचर. स्टडी ऑफ नेचर के बारे में पढ़ना मतलब ऐसा तो नहीं कि नेचर को देख के सिर्फ ऑब्जर्व ही करेंगे. जो भी सारे हैपनिंग्स, नॉन हैपनिंग्स जो भी है नेचर पे, उस सारे हैपनिंग्स का हम रीजन निकालेंगे. तो फिजिक्स इज दैट ब्रांच ऑफ साइंस व्हिच डील्स विद स्टडी ऑफ नेचर एंड नेचुरल फेनोमेना. समटाइम्स हम ये भी कह सकते हैं, फिजिक्स इज अंडरस्टैंडिंग द बिहेवियर एंड स्ट्रक्चर ऑफ मैटर. और मैटर के बारे में तो सिर्फ नहीं पढ़ेंगे, मैटर एंड एनर्जी एसोसिएटेड विद इट. और सारे चैप्टर्स पे भी आप ये देखोगे कि कहीं ना कहीं पे आप एनर्जी या फोर्सेस के बारे में डिस्कस करोगे. और फिजिक्स की बहुत सारे ब्रांचेस है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको 11th और 12th फिजिक्स में कैटेगराइज किया गया है. मैकेनिक्स, वाइब्रेशंस ऑफ वेव्स,
एटॉमिक, न्यूक्लियर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ऑप्टिक्स, थर्मोडायनामिक्स, ये सारे पूरा 2 ईयर्स पे आपको पढ़ना होगा। थर्मोडायनामिक्स, मैकेनिक्स, वाइब्रेशन एंड वेव्स, ये सारे पूरा आता है 11th पे। ऑप्टिक्स भी अभी आ गया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, न्यूक्लियर, एटॉमिक, ये सारे स्टूडेंट्स 12th पे आता है। आहिस्ता आहिस्ता आपको पूरा कोर्सेस के बारे में पता चलेगा। फिजिक्स पढ़ने से पहले हमें बहुत सारे फिजिकल क्वांटिटी के बारे में जानना होगा। और फिजिकल क्वांटिटी मतलब फिजिक्स में हम उसको ही फिजिकल क्वांटिटी कह सकते हैं जिसको हम मेजर कर सकते हैं। स्टूडेंट इमोशंस, फीलिंग्स, हंग्रीनेस, जो भी सारे हैं इसको हम मेजर नहीं कर सकते, ये सारे फिजिकल क्वांटिटी के अंदर नहीं आता है। जिसको मेजरेबल, एनी मेजरेबल क्वांटिटी इज कॉल्ड एज फिजिकल क्वांटिटी। और स्टूडेंट फिजिकल क्वांटिटी दो टाइप के होते हैं, फंडामेंटल क्वांटिटी एंड डिराइव्ड क्वांटिटी। फंडामेंटल क्वांटिटी जो है ना स्टूडेंट, हम उसी को फंडामेंटल क्वांटिटी कहते हैं। दोज आर ट्रीटेड एज इंडिपेंडेंट ऑफ अदर फिजिकल क्वांटिटी एंड आर नॉट यूजुअली डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ अदर फिजिकल क्वांटिटी। मतलब उन सारे फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए हमें और कोई कुछ फिजिकल क्वांटिटी की जरूरत नहीं है, वो हम फंडामेंटल मान के ले लिए हैं और उसी को मिलाते जुलाते, कभी ऐड करके, कभी मल्टीप्लाई करके, कभी डिवाइड करके, हम जो जो नया क्वांटिटी बनाने वाले हैं वो सारे होगा डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी। और एक फिजिकल क्वांटिटी को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं स्टूडेंट्स, मान के चलो हमने मास की बात की, मास इज ए फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। तो जब आप दुकानदार के पास जाते हो ऑफ कुछ शुगर के, मतलब यू आर आस्किंग फॉर सम शुगर, सो आप बोलते हो कि भैया मुझे 5 kg की शुगर चाहिए, तो 5 एक आ जाता है, 5 आ जाता है एक न्यूमेरिकल वैल्यू, और केजी एक आता है सबसे इंपॉर्टेंट न्यूमेरिक यूनिट। तो हर फिजिकल क्वांटिटी कहीं पे लिखा होगा पी इज इक्वल टू एन यू, दैट मीन्स फिजिकल क्वांटिटी पे एक न्यूमेरिकल वैल्यू रहता है जो आप बचपन से पढ़ते आए हो, 0, 1, 2, 3, 4 जो भी सारे, और एक यूनिट रहता है। तो हमें सिस्टम ऑफ यूनिट्स के बारे में भी जानना है, अलोंग विद फंडामेंटल यूनिट्स, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज एंड डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। तो यहां पर आप देख सकते हो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, देयर आर 7 फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी आपको याद रखना होगा। लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, इलेक्ट्रिक करेंट, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस एंड लुमिनस इंटेंसिटी। लेंथ की जो यूनिट है, अभी यूनिट्स के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड्स पे, मीटर है, मास का किलोग्राम है, टाइम का सेकेंड है, टेम्परेचर का केल्विन है, इलेक्ट्रिक करेंट का एम्पियर है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मोल एंड लुमिनस इंटेंसिटी का कैंडेला। दिस आर द 7 फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। इसको यूज करते हुए ही हम डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी बनाएंगे। और डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी whose defining operations are based on other physical quantities. मतलब fundamental physical quantity को use करते हुए ही हम नया physical quantity बनाएंगे, जिसका नाम हम देंगे derived physical quantity. Such as speed, acceleration, force, energy, charge, ये सब के बारे में हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि हर physical quantity में दो चीज रहता है, एक है numerical value, जैसे 5 kg sugar की बात हो रहा था, और एक रहता है यूनिट। और बीइंग बेस्ड अपॉन दोस फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, जो 7 के बारे में हमने अभी पढ़े, उनमें से और मतलब 3 जो है सबसे इंपॉर्टेंट है, मास, लेंथ एंड टाइम, उसी को नजर पर रखते हुए ही हम सिस्टम ऑफ यूनिट्स बनाए। जैसे कि CGS जो फ्रांस में सेटअप किया गया है, C फॉर सेंटीमीटर, G फॉर ग्राम एंड S फॉर सेकेंड। सेंटीमीटर इज द यूनिट ऑफ लेंथ, ग्राम इज द यूनिट ऑफ मास एंड सेकेंड इज द यूनिट ऑफ लेंथ। ठीक उसी तरह वही मास, लेंथ एंड टाइम को नजर पर रखते हुए ही ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, ये सिस्टम ऑफ यूनिट्स बनाया गया। फिर ब्रिटिश सिस्टम है FPS, फुट, पाउंड, सेकेंड। अब बोल दो इतने फीट हाइट है मेरा, इतने पाउंड की केक चाहिए, जो मास की बात होता है, सेकेंड जो टाइम के होते हैं, और MKS मीटर, किलोग्राम, सेकेंड, और SI इंटरनल सिस्टम, इट्स ए मेट्रिक सिस्टम कंसिस्टिंग ऑफ 7 बेस क्वांटिटीज लाइक लेंथ, मास, टाइम, इलेक्ट्रिक करेंट, थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस एंड 2 सप्लीमेंटरी यूनिट्स, इसके बारे में हम पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद, प्लेन एंगल एंड सलील एंगल। ठीक है, ऐसा नहीं है कि जब हम 1 मीटर, 1 kg, 1 सेकेंड की बात करते हैं तो मन के हिसाब से नहीं कह सकते। कल किसी ने कोई एक पत्थर उठाया और बोला कि ये 1 kg है, तो सारे सिस्टम जो है ना मेजरमेंट की, वो पूरा गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए स्टैंडर्ड इंटरनेशनल ने, पूरा दुनिया भर के लोग ने ऐसा मान के डिसाइड कि चलो एक स्टैंडर्ड रख लेते हैं, उसी के बेसिस पे कंपैरिजन करके ही हम उसको, डबल हुआ तो 2 मीटर, ट्रिपल हुआ तो 3 मीटर, डबल हुआ तो मास तो 2 kg,
बिल्कुल हुआ तो ऐसा, तो वो सारे क्या है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, वो जानना जरूरी है। जैसे कि लेंथ 1 मीटर का मतलब क्या है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय लाइट इन वैक्यूम इज 1/299,799,458, मतलब वेलोसिटी ऑफ लाइट अप्रोक्सीमेटली लेके चल सकते हैं, सेकेंड इज कॉल्ड 1 मीटर। लाइट जितना डिस्टेंस जाता है 1/वेलोसिटी ऑफ लाइट, दैट इज नोन एज 1 मीटर। जैसा स्टैंडर्ड मान के चले हो, मास केजी, तो मास ऑफ ए सिलेंडर मेड अप ऑफ प्लैटिनम इरिडियम एलॉय केप एट द इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ वेज एंड मेजरमेंट इज डिफाइंड एज 1 किलोग्राम। टाइम्स द सेकंड इज द ड्यूरेशन ऑफ 9,192,631,770 पीरियड्स ऑफ द रेडिएशन करेस्पॉन्डिंग टू द ट्रांजिशन बिटवीन टू हाइपरफिन लेवल्स ऑफ द ग्राउंड एंड इलेक्ट्रिक करेंट। फिर दो वायर को जब हम पास पे रखते हैं वो रिपेल कर सकते हैं अगर सेम डायरेक्शन पे करंट जा रहा है, अगर अपोजिट डायरेक्शन पे करंट जा रहा है तो वो अट्रैक्ट करेंगे। आप 12th में थोड़ा इसके बारे में ज्यादा आइडिया होगा। तो व्हेन इक्वल करंट्स आर मेंटेन्ड इन टू पैरेलल इनफिनिट लॉन्ग वायर्स ऑफ नेग्लिजिबल क्रॉस सेक्शन सो दैट द फोर्स बिटवीन देम इज अट्रैक्टिव और रिपल्सिव 2×10⁻⁷ न्यूटन पर मीटर ऑफ द वायर्स द करंट इन एनी ऑफ द वायर इज कॉल्ड 1 एम्पियर। फ्रेंड्स अगर थर्मोडायनामिक टेंपरेचर की बात करें तो दैट इज फ्रैक्शन ऑफ 1/1/2.7 273.16 ऑफ द थर्मोडायनामिक टेंपरेचर ऑफ ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर इज कॉल्ड 1 केल्विन। ट्रिपल पॉइंट का ये मतलब है एक ऐसा पॉइंट जहां पर वाटर अपने तीन तीनों स्टेट में, सॉलिड लिक्विड एंड गैस, तीनों स्टेट में रहता है। लुमिनस इंटेंसिटी 1 कैंडल इज द लुमिनस इंटेंसिटी ऑफ ब्लैक बॉडी सरफेस ऑफ एरिया 1/600,000 मीटर स्क्वायर प्लेस्ड एट द टेंपरेचर ऑफ फ्रीजिंग प्लैटिनम एंड एट द प्रेशर ऑफ 101325 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर एटमॉस्फेरिक इन द डायरेक्शन परपेंडिकुलर टू इट्स सरफेस। Then amount of substance, the mole is the amount of substance that contains as many elementary entities as are the number of atoms in 0.012 kg of carbon atom. इस बेसिस पे सारे हम ये डिसाइड किए हैं कि 1 मीटर होता कितना है, 1 kg होता कितना, 1 सेकंड कितना होता है, 1 एम्पीयर करंट कैसे डिसाइड हुआ, तो ये सारे जानना भी जरूरी है। स्लोली स्लोली हम चैप्टर पे जा रहे हैं जो पहला चैप्टर मैंने बताया था यूनिट्स एंड डायमेंशन के ऊपर। सो डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी की जब बात करेंगे स्टूडेंट्स, तो जब हम डायमेंशन की बात करते हैं, मैंने आपके घर के डायमेंशन के बारे में पूछा तो आप लोग मुझे क्या बताओगे, लेंथ ब्रेथ हाइट कमरे की साइज कितनी है और इस तरह का भी लेंथ और ब्रेथ के बारे में बता सकते हो। तो स्टूडेंट नेचर ऑफ द फिजिकल क्वांटिटी इज डिस्क्राइब्ड बाय नेचर ऑफ इट्स डायमेंशन। फिजिकल क्वांटिटी जो है उसकी डायमेंशन के हिसाब से हम उसको डिफाइन करते हैं। कभी कभी आप लोग इन द फर्स्ट थिंग वी नोटिस दैट डायमेंशंस, इनफैक्ट वी आर आल्सो डिफाइनिंग और ऑब्जर्व विद रिस्पेक्ट टू आवर डायमेंशन दैट इज हाइट वेट और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। डायमेंशन ऑफ ए बॉडी मींस हाउ इट इज रिलेटिव, वी आर कंपेयरिंग इट्स विद द बेस्ट क्वांटिटीज। डायमेंशन मतलब मैंने बोला कि इस घर का साइज 10 मीटर 10/12 है, मतलब 10 मीटर हो या 10 फीट हो जो भी, तो मैं आई एम कंपेयरिंग विद 1 फीट और 1 मीटर, आई एम कंपेयरिंग विद ए पर्टिकुलर थिंग, वही होता है डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी। ध्यान से सुनो स्टूडेंट्स और कर्सर को मूव करते हुए भी देखो, थोड़ा ईयरफोन जहीं पे समझ पे नहीं आ रहा है जहां पे आप पॉज करके फिर और एक बार सुन सकते हो, हम आहिस्ता आहिस्ता चैप्टर पे एंटर कर रहे हैं। डेफिनेशन ऑफ डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज, तो स्टूडेंट जब हम फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन के बारे में बात करेंगे तो वही है कि उसी फिजिकल क्वांटिटी में कितने फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज छुपे हैं। So it's defined as the powers to which the fundamental quantities are raised in order to represent that quantity. 7 fundamental physical quantity में कौन सा quantity कितने times है? उसको represent कर देना मतलब उसका dimensions बना देना के बराबर है। Example मान के चलो dimension of length, length पे तो mass छुपा ही नहीं है ना, length पे तो mass, length पे तो time नहीं है, length पे तो amount of substance नहीं है, temperature नहीं है, electric current नहीं है, तो only length will be there, rest कुछ नहीं रहेगा physical fundamental quantities। time का अगर fundamental quantity अगर dimension की बात करें तो t रहेगा सिर्फ, क्योंकि time में सिर्फ time है, mass का अगर बात करेंगे तो mass है, so dimension of electric current is a, dimension of amount of substance is more, adding further dimension of temperature is k and dimension of momentum is cd। अगर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी मैंने ले लिया, लेंथ डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी क्यू कैन बी गिवन एज एल, कितना टाइम से लेंथ, कितना टाइम से मास, कितना टाइम से टेम्परेचर, कितना टाइम से इलेक्ट्रिक करंट, कितना टाइम से अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, कितना टाइम से टेम्परेचर, वही सब निकालना ही होता है, एक बॉक्स के अंदर रख के अगर निकालेंगे दैट इज नोन एज द डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी। चलो एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं वॉल्यूम की बात अगर हम करें तो वॉल्यूम इज स्टूडेंट लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट। तो जब लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट हुआ तो एल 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 क्यू हो गया, तो लेंथ 3 times है, उसमें मास नहीं है ना, उस पर टाइम है ना, उस पर एम्पियर है ना, उस पर मोल है ना, उस पर
सो ओनली एल क्यू विल बी देयर. तो अगर उसको थोड़ा थोड़ा रिप्रेजेंट करके लिखेंगे तो सिर्फ एम जीरो एल थ्री टी जीरो उस पर है ही नहीं. सो द फॉर्मूला फॉर डायमेंशन फॉर्मूला एम जीरो एल थ्री एंड टी जीरो. और सिमिलर मैंने अगर एरिया की बात करें तो लेंथ इनटू ब्रेथ दैट इज दो लेंथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसलिए एम जीरो एल स्क्वायर एंड टी जीरो. अंडरस्टूड? दिस इज द वे ऑफ फाइंडिंग द डायमेंशन फॉर्मूला. फ्रेंड्स पढ़ते हुए ही कॉपी में लिखते रहो, स्क्रीन को पॉज करके, और आप सुनो मेरे बात, क्योंकि इस तरह अभी हम लेक्चर्स अपलोड करने वाले हैं और टाइम टू टाइम हम आपका डाउट क्लास लेते रहेंगे, लेकिन बेसिक्स आहिस्ता आहिस्ता हम जाएंगे, तो आप बार बार उसको सुनो, ध्यान से समझो. स्पीड इज इक्वल टू स्टूडेंट डिस्टेंस बाय टाइम. अब 9 से पता है ये सब बात. डायमेंशन ऑफ डिस्टेंस इज एल एंड डायमेंशन ऑफ टाइम इज टी. तो एल बाय टी हमने लिखे, तो एल जब टी ऊपर चला जाएगा तो टी टू द पावर माइनस वन हो जाएगा, तो मास तो उस पर है ही नहीं, तो एम जीरो एल वन टी टू द पावर माइनस वन. ये गलत लिखा गया, ये टी टू द पावर माइनस वन है, ये वन ऊपर जाएगा. एक्सीलरेशन ऑफ ए बॉडी इज डिफाइंड एज द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी. स्टूडेंट एक्सीलरेशन इज इक्वल टू वेलोसिटी बाय टाइम. एंड यू नो वेलोसिटी स्पीड दोनों वही, यहाँ पर स्पीड इज डिस्टेंस बाय टाइम एंड वेलोसिटी इज डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम. व्हाट एवर डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस बोथ आर लेंथ ना स्टूडेंट्स. तो डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी इज ऑल्सो एल टी टू द माइनस वन और डायमेंशन ऑफ टाइम इज टी. सो जब एल टी टू द माइनस वन और नीचे भी टी था, जब ये टी ऊपर चला जाएगा तो टी टू द माइनस वन टी टू द माइनस टू हो जाएगा, तो एल टी टू द माइनस टू. मास नहीं इस पर टोटल, तो एम जीरो एल टी टू द माइनस टू दैट इज द डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ एक्सीलरेशन. और एक फिजिकल क्वांटिटी है डेंसिटी. कुछ एग्जांपल्स में दे रहा हूँ, बाकी मैं आपको दे दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, आप समझ जाओगे, ये एकदम इजी चैप्टर है. डेंसिटी इज इक्वल टू मास बाय वॉल्यूम. स्टूडेंट डायमेंशन ऑफ मास इज यू नो मास m, डायमेंशन ऑफ वॉल्यूम इज lq. तो वहां पर तो टाइम है ही नहीं, तो m बाय lq. जब l ऊपर जाएगा तो l इधर माइनस 3 हो जाएगा, तो m1 l इधर माइनस 3 t इधर 0. दैट इज नोन एज द डायमेंशन फार्मूला ऑफ डेंसिटी. सो अगर फोर्स की बात करें, यहां पर देखो फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सीलरेशन. और अभी अभी आपको पता चल गया मास का एम है, वेलोसिटी बाय टाइम, लेंथ बाय टाइम बाय टाइम. अभी निकाले हम पहले वाला स्लाइड्स पे एक्सीलरेशन का, तो उस पे एल टी टू माइनस टू था बट मास नहीं था, तो जो मास मल्टीप्लाई हो गया तो एम वन एल वन टी टू माइनस टू. सो फोर्स अप्लाइड ऑन द बॉडी इज द प्रोडक्ट ऑफ एक्सीलरेशन एंड द मास ऑफ द बॉडी. तो इसलिए फोर्स का डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो गया स्टूडेंट्स, एम एल वन टी टू माइनस टू, दैट इज द डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ फोर्स. इस तरह सारे जो एग्जाम्पल्स में आपको निकालना होगा, यू हैव टू लर्न how to find the dimension formula. फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने कुछ फॉर्मूला दे दिया, कुछ फिजिकल क्वांटिटी और उसका फॉर्मूला दे दिया. आप थोड़ा उसको ट्राई करते हुए वेरीफाई करो कि इसका जो डायमेंशन फॉर्मूला ये हो रहा है कि नहीं, क्योंकि एक बार डायमेंशन फॉर्मूला हम सीख जाने के बाद फिर उसके एप्लीकेशन हम जानेंगे. व्हाट इज द एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन फॉर्मूला, हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं, क्या क्या उसकी एप्लीकेशन है, हम नेक्स्ट लेक्चर पर उसको अपलोड करने वाले हैं, और उसकी क्या लिमिटेशन है डायमेंशन एनालिसिस. ठीक है,